आप जानवर की क्वालिटी चेक करें, चेहरा चेक करें माशाल्लाह से, इनका वज़न चेक करें और बहुत ज़बरदस्त यहाँ पर माशाल्लाह से पलाई हो रही है। बहुत खूबसूरत और बहुत प्यारी बनावट के अंदर माशाल्लाह से बच्चे हैं। बड़ी खूबसूरत कलेक्शन जो है ना यहाँ पर अल मुमताज़ कैटल फार्म के अंदर आपको देखने को मिल जाएगी। अस्सलाम वालेकुम जी, कैसे हैं आप लोग? खैरियत से हैं जी? मेरा नाम है वकार अहमद और प्राइम इन्वेस्टमेंट के प्लेटफॉर्म से मैं हाजिर हूँ। जैसे कि आप लोग जानते हैं, मैं वक्तन फ़वक्तन जो है अपने फार्म्स की वीडियो अपलोड कर रहा होता हूँ। गडाप टाउन के अंदर अल्हम्दुलिल्लाह हम मेमन फार्म हाउस के नाम से जो है ना वो ऑपरेशनल हैं और यहाँ पर हमारे 15 प्रोजेक्ट्स हैं जिसमें हम जो है ना वो कैटल फार्मिंग और एग्रीकल्चर फार्मिंग, पिकनिक फार्मिंग का काम कर रहे हैं। तो अभी इस वक्त मैं अपनी साइट के ऊपर मौजूद हूँ। यहाँ पर एक हमारे क्लाइंट है अल मुमताज़ कैटल के नाम से, तो इनके पास माशाल्लाह से अच्छी कलेक्शन यहाँ पर मौजूद है। मैं यहाँ से गुजर रहा था, सलाम दो वही मैंने कलेक्शन देखी, सोचा आप लोगों के साथ भी शेयर करता हूँ। तो ये फार्म जो है गडाप टाउन के अंदर लोकेट करता है, जहाँ नई मवेशी मंडी लग रही है उसी रोड के ऊपर आप कंटिन्यू आगे आएंगे तो थोड़ा सा आगे आएंगे, वहाँ पर अब्दुल्ला होटल है, उसी की बैक साइड के ऊपर ये फार्म लोकेट करता है। तो मैं आपको अंदर से का कलेक्शन दिखाता हूँ और डिटेल में देखते हैं कलेक्शन है। और अगर आप इनसे रब्ता करना चाहें तो मैं नंबर भी इसके अंदर ऐड कर दूँगा। तो भाई माशाल्लाह से ये फार्म का लुक है और मुमताज़ साहब इस फार्म को जो है ना वो ऑपरेशन कर रहा है। आप ये देखें माशाल्लाह से बड़ी प्यारी कलेक्शन है। मैं आपको स्टेप बाय स्टेप एक एक कलेक्शन दिखाता हूँ और स्टार्ट हम करते हैं यहाँ से। अगर आप भी अपना कैटल फार्म या पिकनिक फार्म या गोट फार्म बनाना चाहते हैं तो मुझसे रब्ता करें, मैं अपना नंबर भी इस वीडियो के अंदर शेयर कर दूंगा। और अगर आपको पलाई के हवाले से भी रब्ता करना है तो यहाँ पर मुमताज़ साहब पलाई की सर्विसेज भी ऑफ़र कर रहे हैं। आप जानवर देखें माशाल्लाह से और जानवरों की क्वालिटी चेक करें। ये जानवर इसमें से कुछ फॉर सेल हैं, कुछ पलाई के ऊपर हैं और कुछ इनके अपने हैं। मैं सब चीज़ें इसमें मेंशन करूँगा। तो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, यहाँ से स्टार्ट करते हैं। भाई माशाल्लाह से जानवर चेक करें आप, बहुत खूबसूरत जानवर है और वज़न के अंदर भी चेक करें, हर तरीके से चेक करें माशाल्लाह से। गोलाई बहुत खूबसूरत जानवर बना हुआ है, चेहरा भी देखें माशाल्लाह से बहुत प्यारा है। तो ये है पहला और इसको देखें माशाल्लाह से हर तरफ से बहुत खूबसूरत जानवर है और बहुत प्यारा इसका जो है ना वो बनावट हुई है। इसका कोहान चेक करें माशाल्लाह से, बड़ी खूबसूरत वज़न के अंदर और बड़ी जो है ना खूबसूरत शेप के अंदर जो है ना ये जानवर माशाल्लाह से ये अवेलेबल है। इसके साथ चलते हैं नेक्स्ट पे। ये माशाल्लाह से आप लोग बच्चा देखें, बहुत खूबसूरत और बहुत प्यारा जो है ना इसका फेस है, बड़ी अच्छी बनावट है माशाल्लाह से। कलर इसका चेक करें, प्रिंट माशाल्लाह से बहुत प्यारा और बहुत ही बेहतरीन बनावट के साथ ये बच्चा जो है ना ये अवेलेबल है। और इसके बाद आप आते हैं तीसरे पे, तो माशाल्लाह वाइट क्वीन आप चेक करें, खूबसूरती देखें और वज़न देखें माशाल्लाह से, बहुत जो है ना वो खूबसूरती के अंदर लाजवाल माशाल्लाह से। तो ये भी अवेलेबल है फॉर सेल। इसके बाद आते हैं फोर्थ वन, माशाल्लाह से वाइट कलेक्शन है। ये 3 जानवर हैं, तीनों के वाइट हैं। इसके बाद आगे चितकबरा भी खड़ा हुआ है, वो भी मैं आपको दिखाता हूँ। तो ये भी आप देखें माशाल्लाह से, हाइट वगैरह चेक करें और माशाल्लाह फुल एग्रेशन के अंदर है, बहुत खूबसूरत और माशाल्लाह से बड़े ठोस जो है ना वो जानवर हैं। बड़ी अच्छी पलाई है माशाल्लाह से, रिज़ल्ट देखें आपके सामने ये सारी चीज़ होगा। तो ये मुमताज़ भाई पलाई की सर्विसेज भी जो है ना वो ऑफ़र कर रहे हैं। तो अगर आपको यहाँ पर अपने जानवर ख़रीद के छोड़ने हैं पलाई के हवाले से भी, तो आप इनसे रब्ता कर सकते हैं। चलते हैं भाई आगे की तरफ। ये देखिए भाई माशाल्लाह से बहुत खूबसूरत प्रिंट के अंदर जो है ना ये बच्चा यहाँ पर खड़ा हुआ। ये सब जो है ना वो 2 दाँत के हैं। 2 दाँत के अंदर माशाल्लाह से आप चीज़ चेक करें, वज़न चेक करें, बनावट चेक करें माशाल्लाह से। मुनासिब पैसों के अंदर पलाई की सर्विसेज ऑफ़र कर रहे हैं माशाल्लाह। भाई माशाल्लाह, एक से बढ़कर एक चीज़ जो है ना यहाँ पर खड़ी हुई है और आपको ख़ुद भी देखने में अंदाज़ा हो रहा होगा कि यहाँ पर पलाई की सर्विसेज किस तरीके से हैं। जानवरों की कंडीशन देख के माशाल्लाह से आपको इनकी पलाई की सर्विसेज का अंदाज़ा हो जाएगा। तो एक बहुत खूबसूरत सेटअप इन्होंने यहाँ पर लगाया हुआ है। और अब मैं चलता हूँ सामने वाली रॉ के अंदर, उसके अंदर भी कुछ जानवर वगैरह खड़े हैं, वो भी मैं आपको दिखाता हूँ। अच्छा, ये 1000 गज़ का जो है ना वो फार्म बना हुआ है। तो 1000 गज़ के अंदर अगर आप अपना फार्म वगैरह स्टार्ट करना चाहते हैं तो छोटे से सेटअप से स्टार्ट कर सकते हैं। 1000 गज़ के अंदर तकरीबन 1 2 3 4 5 6 7 8 8 8 16 तकरीबन 20 के करीब आपके जानवर ईज़िली 1000 गज़ के ऊपर आ सकते हैं। अगर आप नया सेटअप स्टार्ट करना चाहते हैं तो ये 1000 गज़ के फार्म के अंदर आप जो है ना वो आराम से 20-25 जानवर से स्टार्ट कर सकते हैं। चलें अब चलते हैं यहाँ पर। ये भाई बच्चे हैं खीरे और आप इनकी इनकी खूबसूरती चेक करें भाई माशाल्लाह, ला कुव्वत इल्ला बिल्लाह, बहुत प्यारे और बहुत खूबसूरत बच्चे हैं। ये खीरे हैं ये, आप हाइट चेक करें, कलर चेक करें, आप झालर चेक करें माशाल्लाह से। ये देखें पांडा, बहुत खूबसूरत और बहुत प्यारी बनावट के अंदर माशाल्लाह से बच्चे हैं। बड़ी खूबसूरत कलेक्शन जो है ना यहाँ पर अल मुमताज़ कैटल फार्म के अंदर आपको देखने को मिल जाएगी। ये भी खीरा है, खीरा है माशाल्लाह। ये है 2 दांत,
ये भाई नहीं, ये भी खीरा। अच्छा ये भी खीरा भाई माशाल्लाह, ये चारों खीर हैं आपके सामने। एक ये है और सारा ही बहुत खूबसूरत प्रिंट के अंदर बच्चा है, ये है और सामने दो, ये चार जो है ना ये खीरे हैं। बाकी इसके अलावा ये दो दांत हैं माशाल्लाह से। यहाँ पर आपको बेहतरीन कलर के अंदर और बड़े ठोस और ख़ूबसूरत बच्चे जो है यहाँ पर आपको मिल जाएंगे। अच्छा ये जो हैं भाई ये मुमताज़ भाई के अपने जानवर हैं, ये इंशाल्लाह वो अपनी कुर्बानी के लिए उन्होंने वक्फ किए हैं इसको। बाकी एक और है ये लास्ट, ये भी फॉर सेल है। चेक करें भाई माशाल्लाह से, बनावट चेक करें, कोहान चेक करें माशाल्लाह से, और इसका चेहरा चेक करें कितना खूबसूरत है, बड़े खूबसूरत प्रिंट के अंदर और नाव झालर में माशाल्लाह से बच्चा यहाँ पर खड़ा हुआ है। तो भाई ये अल मुमताज़ कैटल फार्म के मैं मौजूद हूँ और ये लोकेट करता है गडाप टाउन के अंदर। मैंने आपको बताया जिस तरीके से इसकी लोकेशन मैं दोबारा आपको गाइड कर देता हूँ। इसकी लोकेशन जो है वो न्यू मवेशी मंडी वाला जो रोड अंदर की तरफ आ रहा है अल गफूर की तरफ, बस उससे थोड़ा सा आगे आएंगे, वहाँ पर काफ़ी सारे फार्म वगैरह बने हुए हैं। अल्हम्दुलिल्लाह हमारे अपने तकरीबन वहाँ पर 15 प्रोजेक्ट्स हैं, तो जिसके अंदर ही ये मुमताज़ भाई हमारे पास तकरीबन 3-4 सालों से यहाँ पर बैठे हुए काम कर रहे हैं और हर साल माशाल्लाह से बड़ी खूबसूरत कलेक्शन जो ना ये मार्केट में लेकर आते हैं और खुद दिल खुश कर देते हैं। मैं आपको दोबारा इसको दिखाता हूँ, एक नज़र आप देखें माशाल्लाह से। अगर आप मुमताज़ भाई से अपनी सर्विसेज इनकी लेना चाहते हैं पलाई की, तो आप उसमें भी रब्ता कर सकते हैं। बाकी ये जानवर सारे फॉर सेल हैं और माशाल्लाह से बेहतरीन खूबसूरत जानवर हैं। अगर आप परचेजिंग के हवाले से भी रब्ता करना चाहें तो मुमताज़ भाई से रब्ता कर सकते हैं। माशाल्लाह भाई दिल खुश हो गया मुमताज़ भाई के कैटल फार्म पे आके, और माशाल्लाह माशाल्लाह एक से बढ़कर एक खूबसूरत जानवर, एक से बढ़कर एक खूबसूरत जानवर माशाल्लाह से यहाँ पर जो है ना वो अवेलेबल है फॉर सेल। आप जानवर की क्वालिटी चेक करें, चेहरा चेक करें माशाल्लाह से, इनके वज़न चेक करें और बहुत ज़बरदस्त यहाँ पर माशाल्लाह से पढ़ाई हो रही है। और बहुत प्यारे जानवर माशाल्लाह से यहाँ पर जो है ना वो डिस्प्ले हुए में, ये भी चेक करें भाई माशाल्लाह। भाई दिल खुश हो गया आज मुमताज़ भाई के कैटल फार्म पे विज़िट करके। इंशाल्लाह मैं अपनी इस बकरीद तक का जो सीज़न होगा अपने सारे फार्म्स वगैरह विज़िट करूँगा, कोशिश करूँगा यहाँ पर आपको यहाँ का जो माल है, यहाँ पर जो पलाई हो रही है वो आपको दिखाएं, आपको अवेयरनेस दें। अगर आप भी नया अपना कारोबार स्टार्ट करना चाहते हैं तो यहाँ पर अच्छे लोग हैं जो सपोर्ट करेंगे आपको इंशाल्लाह। अगर आपके पास बिल्कुल भी एक्सपीरियंस नहीं है तो इंशाल्लाह आपको हम अच्छे फार्मर से कनेक्ट करवाएंगे ताकि आप जो है एटलीस्ट अपना बिज़नेस स्टार्ट कर सकें। तो गडाप टाउन के अंदर इस वक्त तकरीबन 2000 से ज़्यादा फार्म जो है ना वो बन चुके हैं, जो बड़े अच्छे और प्रॉपर फार्म्स हैं और बड़े अच्छे तरीके से काम हो रहा है। तो अगर आप भी अपना कैटल फार्म वगैरह बनाना चाहते हैं तो मुझसे रब्ता करें, मैं अपना नंबर इस वीडियो में डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगा। और अगर आप मुमताज़ भाई के से इनसे जानवरों की कोई डील बनाना चाहें या अपनी सर्विसेज, इनकी जो सर्विस ने पलाई की आप वो अवेल करना चाहें तो इनसे भी रब्ता कर सकते हैं आप।